પંદિસ ફેબ્રુઆરીના રોજ સુરત ઉમરા પોલીસ મથકની હદમાં આવેલા સામાજિક સંસ્થામાંથી નીકળતી માતા પાછળ દોડતા દસ વર્ષ કિશોરના ગુમ થયા બાદ પોલીસ અને પરિવારની ભારે શોધખોળ બાદ પણ કોઈ પત્તો અથવા ભાડ ન મળતા એક ઓટો રિક્ષા ચાલક દેવદૂત બની સામે આવ્યા ગૂમ બાળક મળ્યા માતાને કોલ કર્યો રસ્તો ભટકી ગયેલા બાળક ફરતા ફરતા સુરતના સારા દરવાજા નજીક પહોંચી ગયો હતો માતાને કોલ કરવા કેટલાક શિક્ષાળો પાસે મોબાઈલ ફોન માંગવા છતાં આપ્યો નતો માતાએ મળવાની આશા પણ છોડી બેઠેલા આ બાળકે રાતોવાસ પણ ફૂટપાથ પર કર્યો

आईपीसी थ्री सिक्सटी थ्री के तहत गुना रजिस्टर किया था और चार से पांच टीमें बना के आजू बाजू के सीसीटीवी फुटेज चेक करना चालू किया था दरमान ये बच्चा आ, आ, सहारा दरवाजा पहुंचा था और वहां जाके रोने लगा था तब वहां से एक ऑटो रिक्शा वाले गुजर रहे थे जिनका नाम था संदीप तिवारी जी उन्होंने बच्चे को रोते हुए देखते हुए उसके पास गए और उसे उसको पूछा और उनकी मदर का नंबर लेके उनकी मदर को फोन करके बच्चे को उनकी मदर को था। संदीप तिवारी जी ने एक जिम्मेदार नागरिक की फरज अदा करते हुए एक छोटे बच्चे के साथ होने वाले गंभीर हादसे को रोका है तो सूरत पुलिस संदीप तिवारी जी का आभार व्यक्त करती है और उनका सम्मान करती है मीडिया के मित्रों थ्रू हम ये आम जनता को एक मैसेज देना चाहते हैं कि अगर कोई एक रास्ते में कहीं एक अकेला बच्चा मिल जाए तो आप तुरंत ही सौ नंबर पे कंट्रोल पे डायल करके या फिर नजदीक के पुलिस में बच्चे को पहुंचा के या फिर बच्चे से बातचीत करके उसके मदर फादर का पता ढूंढ के बच्चे को सौंपने की कार्यवाही करें। पुलिस ने चार से पांच टीमें बना के अंदाजित चालीस से पचास जगह के सीसीटीवी फुटेज चेक किए थे